हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके स्मार्टफोन में आवाज़ नहीं आ रही है, कोई गाना आप सॉन्ग प्ले कर रहे हो, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, या आपके स्मार्टफोन पे इनकमिंग कॉल आ रही है तो आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से अपने स्मार्टफोन से ठीक कर सकते हो, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कि अगर फ़ोन में आवाज़ ना आए या आवाज़ बहुत कम आए तो किस तरीके से हम ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहला सेटिंग है कि आपको अपने प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है, और प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है गूगल डायलर। इस तरीके से लिखकर सर्च करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपका गूगल डायलर ऐप देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अपने गूगल डायलर के ऐप पर कोई अपडेट आया है तो अपडेट के ऑप्शन पर क्लिक करके अपने गूगल डायलर ऐप को यहाँ पर सबसे पहला काम अपडेट कर देना है न्यू वर्जन में। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको बैक हो जाना है, और बैक होने के बाद फ्रेंड्स एक काम करिएगा कि अपने सेटिंग ऐप को ओपन कर लीजिएगा। सेटिंग ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर लेना है, और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका इस तरीके से कम होगा, या इस तरीके से मीडिया वॉल्यूम कम होगा, इस तरीके से अलार्म वॉल्यूम कम होगा। तो इसे सभी को आपको इस तरीके से फुल कर देना। इस तरीके से नोटिफिकेशन को भी इस तरीके से फुल कर दीजिएगा, और मीडिया वॉल्यूम को भी इस तरीके से फुल कर दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आप किसी भी सॉन्ग को प्ले करोगे तो आपके फ़ोन से आवाज़ आएगा, यानी कि फ़ोन में आवाज़ आने लगेगी। अगर इतना करने के बाद भी आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है तो फ्रेंड्स एक सेटिंग और कर सकते हैं कि अपने सेटिंग ऐप को दोबारा से ओपन कर लीजिएगा। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसी सिस्टम के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको रीसेट ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके स्मार्टफोन में रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है फ्रेंड्स, तो यहाँ से आपको बैक हो जाना है, और बैक होने के बाद अपने मोबाइल के सेटिंग ऐप के होम स्क्रीन पर इस तरीके से आ जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक सर्च आइकन देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। हर एक स्मार्टफोन के सेटिंग ऐप में एक सर्च आइकन देखने को मिल जाता है। इसी सर्च आइकन पर आपको क्लिक कर देना है, और सर्च आइकन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है रीसेट। इस तरीके से लिख कर सर्च करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। रीसेट ऑल सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, डायरेक्टली आप रीसेट ऑल सेटिंग्स के ऑप्शन पर आ जाओगे, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। रीसेट ऑल सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अपने लॉक स्क्रीन को डालकर ओपन कर लीजिएगा। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर दोबारा से आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। फिर से आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। रीसेट ऑल सेटिंग्स के ऑप्शन पर दोबारा से क्लिक करने पर फ्रेंड आपका फ़ोन स्विच ऑफ होगा और अपने आप ही ऑन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आपके सेटिंग ऐप से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो आपकी ठीक हो जाएगी। यानी कि अगर आवाज़ नहीं आती होगी इनकमिंग कॉल की, या आप कोई गाना प्ले करते हो, आपके स्मार्टफोन में आवाज़ नहीं आती है, तो वो सारी प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएगी। अगर स्मार्टफोन से रिलेटेड और सेटिंग से रिलेटेड कोई बग रहेगा, वो भी सब आपका ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।